नमस्ते डियर फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं गाड़ी चलाने की नहीं, ऐसा है कि काफ़ी दिनों से मैं क्या बोलूँ, बहुत अपसेट हो गई हूँ क्योंकि मैं ये कार चला नहीं पा रही हूँ। अभी जो बैठी हूँ ना, ये चलने वाली नहीं है, रुक गई है। पता नहीं सडनली ड्यू टू एनी रीज़न, पता नहीं कहाँ पे कैसे हुआ, मेरा एक फ्रंट का लेफ़्ट साइड का व्हील पंचर हो गया है। तो लॉकडाउन में, आज लॉकडाउन है हमारे यहाँ पे, तो लॉकडाउन में हम कहाँ जाएं, कैसे क्या करें। पर ये जो है ना, ये कार ऐसी ज़रूरत की चीज़ है, ये दिखाने वाली नहीं है, काम वाली चीज़ है। तो हम कहीं जा नहीं पा रहे। ज़रूरत पड़ने पर, अगर कहीं ज़रूरत पड़े, मेरी मदर इन लॉ बहुत एजड है, ज़रूरत पड़े उसे अगर कहीं, तो हम जा नहीं पाएंगे। तो उसे घर पे मेरे हस्बैंड और मेरे बेटे दोनों मिलकर देखिए कैसे ठीक करें। तो मैं थोड़ी बहुत इंट्रोडक्शन करना चाहती हूँ कि ये जो ठीक करें, क्यों ये हम लोग घर पे ठीक करें। इसके लिए ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती, सभी लोग जानते हैं। तो ऐसा है कि उसी का मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि इसे सबको जानना चाहिए। यही मेरा टाटा टिगोर का जो मॉडल है, पता नहीं कब कहाँ कैसे क्या चुप गया है। बस आपको दिख रहा है, देखिए एकदम डाउन हो गया, लो हो गया है ग्राउंड के साथ। ऐसा है कि अभी इसे थोड़ा सा लिफ्ट अप करने के लिए हम कुछ इंस्ट्रूमेंट या टूल्स का यूज़ करेंगे। देखिए क्या हालत हो गई है मेरी कार की। देखिए ये टाटा टिगोर का एग्जिट मॉडल का जो बैक साइड है, देखिए यहाँ पे जो डिक्की है, इसके इनसाइड में आप देखिए स्टेफनी भी है, और जो इंस्ट्रूमेंट है, जो टूल्स है, वो भी यहीं पे है, स्टेफनी है। मैं आज स्टेफनी यूज़ नहीं करने वाली हूँ। जो मेरा पहिया व्हील ख़राब हो गया, मैं उसे रिपेयर करके वापस वहीं पे रखूँगी। तो इसके लिए मुझे जो ज़रूरत पड़ेगी वो है जैक, जो कंपनी देते हैं, और स्पैनर की। मेरे हस्बैंड और मेरे बेटे ये दोनों ही मिलकर ये करेंगे, इनकी ज़रूरत होगी। ठीक है, ये आपको कंपनी की तरफ से मिलता है, ये हुक भी मिलता है आपको। वापस मैं दिखाती हूँ, ये कंपनी की तरफ से है, कैसे यूज़ किए जाते हैं। जो न्यू यूज़र है वो देखेंगे, उसे भी थोड़ी बहुत सीख मिल जाएगी। तो चलिए, ये जैक है, टाटा टिगोर एग्जैक्ट मॉडल का, कंपनी की तरफ से दिया हुआ है। इसे जब हम सेट करेंगे, इससे पहले इसे थोड़ा सा खोलना पड़ता है। ये देखिए अभी बंद है, क्लोज्ड है, तो इसे हम खोलेंगे ना। हाँ, इसे थोड़ा सा खोलना पड़ता है, पहले खोल लेना चाहिए। अब देखिए मेरा बेटा इसे खोल रहा है। इसके बाद आपको इसके अंदर डालकर फंसाना है। वेरी गुड, भैया। कैन आई हेल्प यू? नहीं। Hello there. जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि जैक की मदद से हम थोड़ी बहुत कार को मतलब हल्के कर चुके हैं, थोड़ा सा लिफ्ट अप करिए हैं। तो लिफ्ट अप करने की वजह से ये करा कि वो जो लग नट है वो खोलना काफ़ी इजी होता है, क्योंकि ऑलरेडी हम इससे ढीले कर चुके थे। तो ये मेरे हस्बैंड अभी कर रहे हैं कि वो लग नट को अब वो एक एक करके खोल रहे हैं। हाँ, तो जैक की मदद से इसे करते हैं तो ये बहुत ही ईजी होता है।
ये करेंगे कि मेरा जो स्टेफनी है इसका यूज़ हम नहीं करेंगे। इस पहिए को, इस व्हील को हम बाहर से जाकर ठीक कर लेंगे, करके वापस इसको हम लोग घर पे ही लगाएंगे। व्हील अभी लगाए जा रहे हैं। मैं तो कुछ नहीं कर सकती, मैं सिर्फ ये आगे पीछे करके थोड़ी सी हेल्प कर सकती हूँ। इसमें खराबी आ गई थी बस। हाँ, मैं सिर्फ देख रही हूँ, क्योंकि मैं इतना ये सब चेंज तो नहीं कर पाती हूँ। मेरे हस्बैंड कर रहे हैं, मेरा बेटा कर रहा है। फाइनल टाइट। अब जो हो गया, तो अभी ये लोग फाइनल टाइट कर रहे हैं। सब कुछ लगा चुके हैं, अभी एकदम कंप्लीट है। अभी फाइनली टाइट कर रहे हैं। ये स्क्रू जो ये इन लोगों ने जो किया है, ये डायगोनली करना चाहिए, वही उन लोगों ने किया है। ये भी एक टेक्निक है। मैं टेक्निक थोड़ी बहुत जानती हूँ, लेकिन कर नहीं पाऊंगी। मेक श्योर कि ये सही तरह से लग गया है और सही ये फिटिंग्स भी आ रही है। अगर हम लोग कार चलाते हैं तो ये भी हम लोगों को सीखना पड़ता है। अगर ये नहीं सीखेंगे तो मेरे साथ जो स्टेफनी होगा उसका यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो इतनी भी हम लोगों को कसरत कर लेनी चाहिए। बस डन। काफ़ी मेहनत के बाद आधे दिन लगा दिए हम लोगों ने सब कुछ करने में। अब जाके कार सही है। मैं बाहर जाकर थोड़ा सा
छोटी सी क्लिप बनाकर आपको देती हूँ। ओके बाय।